गटरा गंदा पानी आई पुला भी चलेंगे पर ले जा इस दे जा बच्चे सुनो रेस असम पुत्रो गिर मोड़ रास्ता ब्लॉक कर कौन मोड़ी ये बगैर समझा कमीने इंसान तो दुआरे खुरदे आवने खड़ाई बैठा है उन्हें थोड़ा नागे हुए ना पीछे हुए छोड़ दे ते कश्ती ओ यार डीसी के करे लाएंगे वाह ओ बच्चों जरा खाली पीछे यार इस नहीं रहा पीछे आप पीछे पैडल मार हम ही मार रहे हैं ताकि दोनों राय रास पे आ जाए चल बस आगे ईर मोड़ी ये लो भाई तुम्हें भी ईर मोड़ी यार कौन बोल देना हाँ यार ओ थोड़ा आगे करो ये लो अब आप पीछे जाओ पीछे बना रहे ये क्या कर रहे हो आप पीछे ले जाओ आप ले जाओ यार तू पूर मोड़ी तू ही तो जा रही ना पीछे वो छूट गया रस्सी छूट गई यार इसी दूसरी साइड मोड़ी छोड़ आगे मार खाल थोड़ा और छन ले पीछे टायर लगी ये कूलर बाहर रखते यार लेकिन हिम्मत नहीं आ रही है आगे टूरना नहीं बेटा आप नहीं पकड़ते थैंक यू सो मच पूरा तेरी छिड़का पर ही